हमारे घर में शादी था, पर उसका फल सब लोग भुगत रहे हैं। कुछ भी हो जाए, तबीयत ठीक नहीं हो पा रहा, पता नहीं क्यों। और वो ताने का असर भी नहीं जा रहा है, जो इनडायरेक्टली हमें सुनने को मिला। पता नहीं कहाँ से, पर सुनने को मिल गया था। और गाइस,